दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं मिक्सी की मोटर को कैसे चेंज करते हैं। आप अपने घर पर ही चेंज कर सकते हैं। देखिए इसको ध्यान से देख लीजिएगा, कनेक्शन को चेक कर लीजिए कहाँ से कौन सा तार हमने खोला है। ये अगर आप ध्यान में रखेंगे तो आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होगी, आराम से मोटर को चेंज कर सकते हैं। देखिए रोटरी है, इसमें से हम सारे तार हटा लेते हैं। ये देखिए इसको खोलना होता है, यहाँ से मोटर निकालने के लिए हम पेंच खोलेंगे। इसमें 4 पेंच होते हैं भाई। देखिए हमने चारों पेंचों को खोल लिया है, ये यहाँ से ये अलग कर लिया हमने। देखिए अब हमारी मोटर बिल्कुल अलग हो गई है। ये देखिए इसकी मोटर जल गई है, आर्मेचर जल गया है इसका। ये बहुत आसान तरीका है, बहुत ही। ये देखिए हम नई मोटर लगा रहे हैं, डालते हुए भी दिखा दे। इसकी मोटर रिपेयर नहीं हो पाती है तो मार्केट से नया ले लीजिए, ज़्यादा अच्छा रहता है। ये देखिए ऐसे ही फिट हो जाती है। अब बोल्ट खींच दीजिए। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। ये हमारी मोटर फिट हो गया, हमारे कनेक्शन है। दो हाई स्पीड है नहीं कैसे कहाँ कनेक्शन करना होता है। नहीं 4 स्पीड। देखिए हम आपको नहीं मोटर खराब हो जाती है, कंपनी मोटर बहुत जल्दी खराब निकलेंगी क्यों कामयाब तो नहीं स्पीड में। ये देखिए दिखा रहे हैं, इसमें सिंगल वायर है। एक मिनट देखिए, ये सिंगल वायर है, इसको हम पहले काट इसकी काट पुलिस आ जाता है। ये हमारी दूसरी वायर है। दोनों वाइट जो है फर्स्ट सेकंड होता है और ब्लैक या रेड जो है थर्ड होता है। देखिए अब हम रोटी को देखना चाहिए इसमें नंबर कौन है। ये 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर पढ़े दिख रहे हैं। बीच वाला होता है। 5 नंबर 17 लिखा हुआ है। देखिए हम बांध लेते हैं अच्छे से, इसको टेपिंग कर देते हैं। इसी तरीके से हम दूसरी तीसरी वायर को भी बांध देते हैं। अब हम इसको कनेक्शन कर दे रहे हैं। फर्स्ट सेकंड थर्ड को इसमें लगा देंगे। फर्स्ट हो गया हमारा, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, थर्ड को फोर्थ से कनेक्ट कर देते हैं। दोस्तों ये हमारा ऑटो कट होता है। इसके अंदर मोटर हमारी ज़्यादा ओवरलोड रहती है तो ये पुश बटन होता है, ये हमको खत्म करता था और मैं नीचे इसको बंद कर देते हैं। ये देखिए हमने मोटर मिक्सर को बंद कर दिया है। तुम्हारे मुझे पता है कि जो पेड़ी का जो डीलर है वो काम कर ही नहीं रहा है। आप अपने घर पर यूज़ कर सकते हैं। दिखा रहे हैं, ये आपको कोई नहीं बताता है। दोस्तों ये देखिए हमारा मिक्सर बंद हो गया और ओके भी हो गया।